अस्सलामुअलैकुम, हाउ आर यू ऑल। जनाब, आज जो है मैं एक छोटा सा व्लॉग शेयर कर रही हूँ आप लोग के साथ। ये है जी बॉनफायर फोक फेस्ट नाइट अमेरिकन लाइफ स्कूल की। यहाँ पर बहुत ज़्यादा क्राउड था, जैसे कि आप लोग देख सकते हो, और बच्चों ने यहाँ पे बहुत इन्जॉय किया। स्टूडेंट्स थे यहाँ पर, और बहुत ही खूबसूरत इनकी जो बॉनफायर नाइट थी वो जो है उसका अरेंजमेंट किया हुआ था। ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि छोटे छोटे से स्टॉल्स लगे हुए हैं, जैसे कि यहाँ पर पिज़्ज़ाज हैं और अलग अलग किस्म के जो हैं वो स्नैक्स हैं। ठीक है, इन चीज़ों को देख के जो है हमें भी अपना जो स्कूल का टाइम है वो याद आया, क्योंकि वहाँ पर भी जब हमारी फेयरवेल पार्टीज़ होती थी तो इस तरह के जो स्टॉल्स थे टीचर्स ने जो है वो उनका अरेंजमेंट किया होता था। ठीक है, यहाँ पर इनकी एंट्रेंस थी इधर से, और यहाँ पर हम लोग एंटर हो गए हैं स्टेडियम में। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जी परफॉर्मेंस जो है वो स्टार्ट हो चुकी है बच्चों की। आप लोग भी इंजॉय करो इस परफॉर्मेंस को। जनाब, यहाँ पर परफॉर्मेंस जो है वो शुरू हुई ही थी बच्चों की, कि उन्होंने जो है स्कूल की जो हेड हैं उन्होंने मदर्स को जो है वो बुला लिया स्टेज पर फॉर कैट वॉक, ताकि मदर्स जो हैं वो थोड़ा सा इंजॉयमेंट कर सकें, पेरेंट्स भी इंजॉयमेंट कर सकें। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग जैसे देख सकते हो कि मदर्स जो हैं वो कैट वॉक करके दिखा रही हैं, और मैं भी थी उसमें जो है शामिल थी। और इस तरह से आप लोग देख सकते हो कि बड़ी ही खुश दिली से और ज़िंदा दिली से जो है वो सब मदर्स जो हैं वो पार्टिसिपेट कर रही हैं इस कंपटीशन में। ठीक है, और यहाँ पर जी मैंने भी उनमें विन किया था, और मैंने ये जो है मग जो है वो विन किया था वहाँ पर। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि दोबारा से परफॉर्मेंस स्टार्ट है, तो आप लोग एंजॉय कीजिए। जनाब, आप लोग सोच रहे होंगे कि मैं कहाँ पर हूँ, तो मैं हूँ जी यहाँ पर बच्चों के साथ फुल टाइम जॉब, फुल टाइम बिजी, और आप लोगों के लिए व्लॉग्स बनाने में बिजी। एंजॉय विद मी।
गाइस यहाँ पर है जी ये हादिया हाशमी पाकिस्तानी लिटिल स्टार। सो ये भी इसी स्कूल की एक स्टूडेंट है। अब जी फंक्शन जो है वो होता है फिनिश और उसके बाद हम लोग जो है बाहर निकले और बच्चों को लगी थी बहुत ज़्यादा भूख, तो उनकी भूख का इलाज करने के लिए हम लोग गए फ्राई चिक्स पे। और फ्राई चिक्स पे जो है बच्चों ने पिज़्ज़ाज़ और फ्रेंच फ्राइज़ जो है वो इंजॉय की। और उसके बाद हम गए बटर पराठा पर और वहाँ पर बच्चों ने न्यूटेला पराठास जो हैं वो इंजॉय किए। सो गाइस, अगर आपको मेरा ये वाला छोटा सा व्लॉग जो है अच्छा लगा हो तो मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।